हेलो दोस्तों, कैसे हो। मैं आशा करता हूँ आप लोग ठीक ही होंगे। और ये आपका कार्तिक पंडित एक वीडियो लेकर आया है होलिका दहन। होलिका दहन का मुहूर्त 9:20 से 10:30 5 तक रहेगा। 1 घंटा 10 मिनट की अवधि है। इस बीच में आप लोग होलिका दहन कर सकते हैं, यानी कि बुराई का नाश, अच्छाई की उत्पत्ति यहीं से स्टार्ट होती है। हमारे साथ बने रहें। चलते हैं होलिका दहन की ओर। जय हिंद, जय श्री राम, जय भटकनाथ। बोलिए बटुकनाथ सरकार की जय। बटुक भैरव जी मंदिर नगर रामपुरा से है 3 किलोमीटर दूर। बटुक भैरव जी मंदिर पर होलिका दहन का आयोजन हुआ है दोस्तों, और देख सकते हैं आप लोग 9:18 हो रहा है इस समय टाइम। तो दोस्तों उत्तम मुहूर्त है इस समय, और बुराई और पाप का नाश और अच्छाई का उत्पन्न और धर्म की उत्पत्ति होती है। दोस्तों होलिका दहन और होली का त्यौहार बहुत बड़ा त्यौहार है, हिंदू धर्म में सर्वोपरि त्यौहार है दोस्तों। तो इस समय हम बटुक भैरव जी मंदिर पर हैं। ये सभी लोग पुजारी जी महाराज, यहाँ हवन चल रहा है, और आप देख सकते हैं श्री शिवपाल सिंह सेंगर जी आपसे कुछ सुनना चाहते हैं, तो पुजारी महाराज कुछ हमारे दर्शकों को बताइए। क्या बताएं? सरकार की जय। बोलो भक्त प्रहलाद की जय हो। जिसकी बुराई में लगा रहता है, भगवान उसको ऐसी मति देते हैं कि वो खुद अपने आप में जब बुराइयों से जग जाता है। वो कमरिया जो बुआ जी थी, उनका बुआ, वो भक्त प्रहलाद को उसके अंदर बैठ गई लेकर के गोदी में। लेकिन हवा आई कृष्ण भगवान की कृपा से तो हवा इस तरीके से आई कि उनके शरीर से हट करके भक्त प्रहलाद के ऊपर जो है वो कमरिया जो उड़ गई। तो उस पर यह वरदान था कि जो इस कमरिया को ओढ़ेगा उसकी मृत्यु नहीं होगी, अग्नि से नहीं जलेगा। विनाशकाले विपरीत बुद्धि दोस्तों, तो पुजारी द्वारा तो दोस्तों हमें पुजारी जी ने बताया कि दुष्टों का होता है संहार और भक्तों की होती है रक्षा। उसी प्रकार भक्त प्रहलाद को प्रभु ने बचाया और दुष्टों का संहार किया। तो दोस्तों बुराई का एंड करें और अच्छाई को अपने शरीर में रखें और अच्छाई को धारण करें। और उसी प्रकार होली की हार्दिक शुभकामनाएं। और पुजारी जी ने बहुत ही अच्छा संदेश दिया कि समाज में हो रंग, जिस प्रकार रंग अनेक प्रकार के होते हैं, उसी प्रकार से आप भी अयम निजा प्रवेति गणना लघु चेतसाम उदार चरितानाम तो वैसदेव कुटुंबकम। अपने पूरे संसार को अपना परिवार समझें, हिल मिलकर रहें। जय हिंद, जय श्री राम, जय बटुकनाथ। आपका